कुछ गाड़ियाँ पीछे हैं और कुछ आगे। और इस वक्त ये हब चौकी से जो रंजत की चेक पोस्ट है उसके सामने से एक ट्रैक जा रहा है जो मुबारक विलेज जाएगा। और अच्छा ट्रैक है, कहीं कहीं पे रोड थोड़े से ख़राब हैं तो है शॉर्ट। कम टाइम में हम वहाँ इस ट्रैक से पहुँचेंगे इंशाल्लाह। दिखाते हैं आपको। ट्रैक थोड़ा सा कच्चा है, बहरहाल देखते हैं। क्या करने लगे सर आप अभी? मैंने सोचा कि चलो सी साइड पे हैं, ज़रा ये सी साइड पे सैंड में ज़रा गाड़ी की ऑफ रोडिंग के आया, इसमें कैसे किया जाए, एक्सपीरियंस भी हो जाएगा प्लस देख भी लेंगे कि आया गाड़ी में, गाड़ी की स्ट्रेंथ चेक हो जाएगी। हाँ, स्ट्रेंथ चेक हो जाएगी। चलें ठीक है, 3, 2, 1 रेडी गो।